ऐसे में दवाइयों की जांच कैसे होगी? और दवाइयों का जिक्र इसलिए क्योंकि मध्य प्रदेश में 21 बच्चों की जान चली गई। मध्य प्रदेश में जहरीला कफ सिरप पीने से अब तक 21 बच्चों की दुखद मौत हो चुकी है। मध्य प्रदेश की एसआईटी तमिलनाडु पहुंच चुकी है। जांच जारी है। डिप्टी सीएम राजेश शुक्ल ने छिंदवाड़ा और नागपुर का दौरा किया है। वहीं राजधानी भोपाल पूरी तरह से एक्टिव है। कार्रवाई का दौर जारी है। तो वहीं विस्तार न्यूज दिल्ली से भोपाल तक, भोपाल से छिंदवाड़ा तक, छिंदवाड़ा से नागपुर तक और नागपुर से तमिलनाडु तक। एक बार फिर से बता रहा हूं, ये विस्तार न्यूज ही है जो आपके बच्चों के हक की लड़ाई लड़ने के लिए कहां से कहां, दिल्ली से भोपाल तक, भोपाल से छिंदवाड़ा तक, छिंदवाड़ा से नागपुर तक और नागपुर से तमिलनाडु तक हर जगह मौजूद है। क्योंकि आपके बच्चों का सवाल है, आपके बच्चों का सवाल है। कफ सिरप मामले में पिछले 24 घंटे में क्या क्या हुआ है, सब कुछ विस्तार से आपको दिखा रहा हूं। मेरे सहयोगी अमर सिंह लगातार प्रतिदिन बहुत संवेदनशीलता से एक एक खबर आप तक पहुंचा रहे हैं, ताकि जिम्मेदार जो इस खबर के पीछे, इस घटना के पीछे जो लोग जिम्मेदार हैं, वो बच ना पाए। मध्य प्रदेश के डिप्टी सीएम और स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ल ने नागपुर का दौरा किया है। नागपुर के अलग अलग अस्पतालों में अभी भी मध्य प्रदेश के कई बच्चों का इलाज जारी है। राजेंद्र शुक्ल ने इन बच्चों का हाल चाल जाना है और बेहतर इलाज के लिए अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए। नागपुर के दौरे के बाद डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ल छिंदवाड़ा पहुंचे और पीड़ित परिवारों से मुलाकात की। जिन बच्चों की मौत हुई है, उनके माता पिता से मिलकर संवेदनाएं व्यक्त की और उन्हें ढाढ़स बंधवाया। पीड़ित परिवारों से मुलाकात के बाद डिप्टी सीएम ने आईएमए के सदस्यों से भी बात की और स्वास्थ्य विभाग की बैठक ली। नागपुर और छिंदवाड़ा पहुंचे डिप्टी सीएम का क्या कहना था, पहले सुनिए, फिर आगे बात करें। सुनिए। बच्चे, उनके परिजनों से बात की, डॉक्टरों से बात की है। जो बेस्ट पॉसिबल इलाज हो सकता है वो चल रहा है, लेकिन स्थिति क्रिटिकल है क्योंकि जो सिरप इनको पिलाई गई है उसमें काफ़ी जहरीला पदार्थ मिला हुआ था। इसको बहुत ही गंभीरता से लेके और जो भी कड़ी से कड़ी कार्रवाई, जो लोग भी इसमें इन्वॉल्व हैं, जिन्होंने लापरवाही की है, जिन्होंने अनदेखी की है, कोई कसर हमारी सरकार नहीं छोड़ेगी। संवेदना व्यक्त करने आए हैं क्योंकि बड़ी दुखद घटना हुई है। छोटी बच्ची थी 7 साल की। ये 3 तारीख को इनकी डेथ हुई। तो दोषी सभी प्रकार है। मंत्री जी, देरी तो आपसे भी हो गई पहुंचने में। बच्चों के मामले में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव बेहद संवेदनशील हैं। भोपाल में चल रही कलेक्टर एसपी कॉन्फ्रेंस में भी मुख्यमंत्री ने बच्चों के इलाज को लेकर चिंता जताई, जिम्मेदार अधिकारियों को निर्देश भी दिए। कॉन्फ्रेंस के बाद जब मुख्यमंत्री मीडिया के सामने आए, तब भी उन्होंने इसको लेकर बात की। क्या कहना था मुख्यमंत्री का, सुनिए। कोई घटना होती तो मन में भारी दुख होता। मैं भरे मन से भी कह सकता हूँ कि जब ये हम सबको भी लगता है कि कहीं ऐसी कोई चूक होती है, जब कोई घटना के आधार पर हमारे अपने बीच में से हमारे यहाँ से जाते हैं तो बहुत कष्ट होता है। चाहे वो हमारी छिंदवाड़ा की बात हो, मैं उस पूरी घटना में आज भी हमने अपने मंत्री जी को कल माननीय स्वास्थ्य मंत्री जी नागपुर भी जहाँ भर्ती थे बच्चे वहाँ भी गए और जो जहाँ मैं गया था वो उसके अलावा भी कई स्थानों पर वो भी गए हैं। और कुल मिलाकर के ये हमारे सबकी सामूहिक जवाबदारी है। मैं अपने पक्ष के लोगों से भी और प्रतिपक्ष के लोगों से भी कहना चाहता हूँ कि चुनाव तो 5 साल बाद आता है, लेकिन चुनाव के बीच में हमारी परस्पर समझ भी बढ़ी रहे, सहानुभूति भी रहे। इधर नागपुर में भी अभी भी 5 बच्चों का इलाज जारी है। बच्चों की हालत नाजुक है। माता पिता बस अपने बच्चों की सलामती की प्रार्थना कर रहे हैं। 21 बच्चों की मौत के बाद स्वास्थ्य विभाग लगातार कार्रवाई कर रहा है। कई मेडिकल स्टोर्स पर भी छापा मारा जा रहा है, लेकिन स्वास्थ्य विभाग फेल कहां हो रहा है, क्यों समय पर दवाइयों की जांच नहीं हो पा रही है, हमने इसकी जांच की। विस्तार न्यूज ने की और इसके लिए विस्तार न्यूज के सहयोगी अलग अलग शहरों में पड़ताल करने लगे। भोपाल, जबलपुर, ग्वालियर जैसे शहरों में विस्तार न्यूज के सहयोगी ने पड़ताल की। सबसे पहले राजधानी भोपाल की बात करते हैं। राजधानी भोपाल में ड्रग्स विभाग से मिली जानकारी के हिसाब से पूरे प्रदेश में करीब 30,000 मेडिकल स्टोर्स हैं, जबकि इनकी जांच करने वाले फील्ड ड्रग्स इंस्पेक्टर केवल 75 ही हैं। वहीं केवल राजधानी भोपाल की बात करें तो यहाँ करीब 2,500 मेडिकल स्टोर्स हैं और केवल 5 ड्रग्स इंस्पेक्टर के कंधों पर पूरे भोपाल की जिम्मेदारी है। मतलब सीधे तौर पर राजधानी भोपाल में एक ड्रग्स इंस्पेक्टर के कंधों पर 500 मेडिकल स्टोर की जिम्मेदारी है। सोचिए, ये तो केवल मेडिकल स्टोर्स के आंकड़े हैं, जबकि ड्रग विभाग के हेड ऑफिस और जांच लैब का हाल तो और भी खराब है। हमारे सहयोगी विवेक राणा जब भोपाल के ड्रग विभाग के हेड ऑफिस पहुंचे तो देखकर ही पता चल गया हालात कितने खराब हैं। दवाओं की टेस्टिंग के लिए राजधानी भोपाल के पास सिर्फ 2 मोबाइल वैन मौजूद है, लेकिन ये दोनों ही वैन कबाड़ बन चुकी है।
अधिकारियों की लापरवाही से इन वैन की कोई देखरेख नहीं की गई, जिस वजह से वैन कंडम हो चुकी है और ड्रग्स ऑफिस में खड़ी हुई है। अब आलम यह है कि अगर दवाओं की जांच के लिए मोबाइल वैन की जरूरत पड़ती है तो इसे आसपास के जिलों से बुलाया जाता है। और बात केवल मोबाइल वैन तक सीमित नहीं है, दवाओं की जांच के लिए बनी लैब का भी कुछ यही हाल है। इस लैब में सभी संसाधन तो मौजूद है, लेकिन जांच करने वाला स्टाफ ना के बराबर। इस पूरी लैब में केवल 10 लोगों का स्टाफ तैनात है। अब ये स्टाफ पूरे भोपाल का भार कैसे संभालेगा, बड़ा सवाल यही है। हमारे सहयोगी विवेक राणा जब लैब में पहुंचे तो पता चला कि इस लैब में करीब 6000 सिर्फ जांच के लिए आए हुए हैं, और यही हाल रहा इनकी पूरी तरह से जांच करने में करीब 1 साल का समय लगेगा। विवेक राणा की रिपोर्ट दिखाई जाए। यह है मध्य प्रदेश का ड्रग्स विभाग का हेड ऑफिस है। मैं आपको अंदर ले चलता हूं और आपको तस्वीर दिखाता हूं कि कितना कम स्टाफ है। 1 2 3 4 5 6 7 8 और 9 यानी 10 लोग अभी यहाँ पर मौजूद हैं। पूरे मध्य प्रदेश में करीब 70 से 75 ड्रग्स के जो ऑफिसर हैं वो बताए जा रहे हैं। स्टाफ की जो कमी है वह लगातार देखने को मिल रही है। पूरा जो हेड ऑफिस है वह पूरी तरह खाली दिखाई दे रहा है। आपने वैन देख ही लिया। अब इस पूरे मामले पर ज्वाइंट डायरेक्टर टीना यादव क्या कह रही हैं, उनसे भी हमने सवाल किया। सिरप के भी सैंपल्स रोज आ ही रहे हैं, कार्रवाई जारी है, सतत जारी है। और जो दवाइयाँ बैन की गई हैं तो उनके ऊपर भी कि वो मार्केट में उपलब्धता ख़त्म हो, उसकी सुनिश्चित करने के लिए टीम लगातार कार्य कर रही है। अभी कुछ समय पहले ऑलरेडी जो डीआई की पोस्ट होती है उसमें भर्ती की संख्या में वृद्धि की गई है, उसके अनुसार पर्याप्त हैं। और अगर भविष्य में ऐसा प्रतीत होता है कि ये संख्या में वृद्धि की जानी चाहिए तो ग्वालियर और जबलपुर का क्या हाल है ये भी दिखा देता हूँ, दिखाइए भाई। हम पहुंचे हुए हैं संभाग स्तरीय खाद्य एवं औषधि परीक्षण प्रयोगशाला। अब जैसे तैसे बिल्डिंग बन चुकी है, मशीनें भी आ गई हैं, केमिकल्स भी आ गए हैं, लेकिन चुनौती यह है कि यहाँ स्टाफ पर्याप्त नहीं है। कफ सिरप की टेस्टिंग के लिए भी कई हफ्तों तक इंतजार करना पड़ा। 5 कर्मचारी हैं, एक गवर्नमेंट एनालिस्ट हैं और हम 4 असिस्टेंट एनालिस्ट हैं, तो टेस्टिंग करते हैं हम। कि जबलपुर में खुली ये प्रयोगशाला फिलहाल जिस मकसद को लेकर खोली गई थी वो पूरा होता नजर नहीं आ रहा। ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं ये खाद्य एवं औषधि परीक्षण प्रयोगशाला की बिल्डिंग है और ये साल 2022 में बनकर तैयार होनी थी, लेकिन साल 2025 में इसकी सिर्फ बिल्डिंग बनकर तैयार हुई है, यानी अभी तक इस लैब की शुरुआत भी नहीं हुई है। ये लैब अगर शुरू हो जाती तो जो सैंपल भोपाल भेजे जा रहे हैं वो भोपाल नहीं भेजे जाते, इसी ग्वालियर की लैब में उनका परीक्षण होता और उनकी जो रिपोर्ट है वो 3 से 4 दिन में मिल जाती। फिलहाल मध्य प्रदेश में विस्तार न्यूज की पड़ताल जारी रहेगी, लेकिन उधर तमिलनाडु में भी हमारे सहयोगी नीतीश गर्ग सुबह से पड़ताल करते रहे। मध्य प्रदेश की एसआईटी तमिलनाडु तो पहुंच चुकी है, लेकिन सुबह से शाम होने के बाद भी जहर की इस फैक्ट्री तक नहीं पहुंच पाई। हमारे सहयोगी वहीं डटे रहे या अभी भी डटे। तमिलनाडु से हमारे सहयोगी नीतीश गर्ग की एक रिपोर्ट देख लीजिए, फिर आगे बात करें। 20 से अधिक बच्चों की मध्य प्रदेश में जान चली गई, उनके घर वाले रो रहे हैं। मध्य प्रदेश की स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम तमिलनाडु के चेन्नई पर पहुंच चुकी है, लेकिन ये जो फैक्ट्री है इसका ताला अभी तक तोड़कर अंदर नहीं जा पा रही है। क्यों? क्योंकि तमिलनाडु का ड्रग डिपार्टमेंट कोऑपरेट नहीं कर रहा, हीला हवाली कर रहा है, कागजों में उलझा कर रख रहा है। अनियमितताओं को दिखाने की बारी है, तब हीला हवाली जारी है। 24 घंटे करीब हो गए हैं मध्य प्रदेश से आई टीम को, लेकिन अभी तक अंदर जाने के पर सफल नहीं हो पाई। अंदर जाने के लिए अभी भी उनको संघर्ष करना पड़ रहा है और दूसरी तरफ अंदर तमाम तरीके के सबूत कैद हैं। ये सारे सबूत इंतजार कर रहे हैं
कि मध्य प्रदेश में बच्चों के साथ जो हुआ वो वहां की एसआईटी की टीम आए और इन तमाम चीजों को जब्त करे। आप देख रहे हैं कि 24 घंटे से ज़्यादा का वक्त हो गया है, मेरे सहयोगी भी वहीं डटे हुए हैं। दोनों जगह आपको लेकर चलता हूं। तमिलनाडु में उसी फैक्ट्री के बाहर खड़े हैं मेरे सहयोगी नितेश गर्ग और मुकेश तिवारी आपको दिखाई दे रहे हैं। मुकेश तिवारी नागपुर में खड़े हैं उन परिजनों के साथ जो इलाज करा रहे हैं या तो फिर जिनके घर में दुखद हादसा हो गया है। सबसे पहले मुकेश आपका रुख करूंगा। मुकेश, आप किन लोगों के साथ खड़े हैं और नागपुर की क्या स्थिति है, सब कुछ विस्तार के दर्शकों को बता दीजिए। अस्पताल में मौजूद हो। यहाँ पर अंबिका विश्वकर्मा जो बच्ची से मासूम बच्ची है जो वेंटिलेटर पर है, अभी भी जिंदगी की जंग लड़ रही है। कहीं ना कहीं ये बड़ा दुखद है। कोल्ड ड्रिंक सिरप पीने से उसकी किडनी फेल होने का बताया जा रहा है। मेरे साथ उसके माता पिता मौजूद है। मैं आपको बात कराऊंगा कि क्या स्थिति थी, क्या हुआ है, बेटी को बताएंगे विस्तार से। बच्ची को हमने भी कोल्ड ड्रिंक सिरप पिलाया था, उससे उल्टी पेट दर्द होने पर हमने छिंदवाड़ा अस्पताल लाया। वहाँ पर बताया गया हमको कि किडनी प्रॉब्लम है, तो वहाँ से तुरंत नागपुर उतर के हम यहाँ पर न्यू हेल्थ सिटी नागपुर में एडमिट है। लगभग हमारा 1 महीने हो गया है, लेकिन बहुत गंभीर स्थिति अभी भी बच्ची की बनी हुई है और बहुत गंभीर हालात से हम गुजर रहे हैं। और हमको लगभग अभी यहाँ पे बहुत खर्चा हुआ है, लगभग 7 लाख रुपए हमको तय करना पड़ा है यहाँ पे। और हम चाहते हैं कि ऐसा जो ऐसी कुछ दवाई है जो ड्रग कंट्रोल जो पैरअप को बनाने वाली कंपनी पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। और जो भी डॉक्टर लोग हैं इसमें ड्रग कंट्रोल की टाइप के जो अधिकारी हैं जिनमें बात करने में जो दवाई को जिनका। इसके अलावा मुकेश, स्वास्थ्य मंत्री आज पहुंचे थे, उनसे आपकी बातचीत हुई है? स्वास्थ्य मंत्री क्या कह रहे थे? स्वास्थ्य मंत्री ने क्या जायजा लिया है, क्या आश्वासन दिया है, जरा ये भी बता दीजिए नागपुर से। जी, स्वास्थ्य मंत्री कल नागपुर पहुंचे थे। उन्होंने 3 अस्पताल है जो एम्स, मेडिकल कॉलेज और न्यू हेल्थ कॉलेज में परिजनों से मुलाकात करी है। और उन्होंने कहा है कि जो बच्चे गंभीर बीमार है, जो क्रिटिकल है, उनका इलाज सरकार कराएगी और इनको आश्वासन भी दिया है। मैं इनसे बात कराऊंगा कि आपको मंत्री जी ने क्या बोला है। जी, मंत्री जी ने बोले हैं कि जो भी यहाँ पर जो खर्च लगेगा वो तय करेंगे और जितना भी खर्च हुआ है उन्होंने पूरा खर्च उठाने का आश्वासन दिया। जी, मध्य प्रदेश सरकार के स्वास्थ्य मंत्री जो कल यहाँ पहुंचे थे उन्होंने इनको आश्वासन दिया है कि जो भी खर्चा आएगा बच्ची के उपचार में वो पूरा मध्य प्रदेश। आप नजर बनाए रखिए और इनकी तरफ से कोई अगर मदद की बात हो तो आप इनके रिश्तेदार, परिजन, भाई बनकर ही वहां रहिए और कंधे से कंधा मिलाते रहिए। कोई ऐसी जरूरत हो जो शासन प्रशासन तक ये पहुंचाना चाहें, आपके जरिए हम मध्य प्रदेश सरकार और मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्रालय तक जरूर पहुंचाएंगे। मुकेश, बहुत बहुत शुक्रिया, बने रहिएगा। लेकिन मेरे साथ नितेश भी हैं, चेन्नई से और तमिलनाडु से, कांचीपुरम से, और अभी भी वहीं खड़े हैं, कल भी यहीं खड़े थे। और जब तक इस फैक्ट्री के एक एक सबूत को नहीं ढूंढ लेंगे तब तक वहीं खड़े रहेंगे। नितेश, आज का क्या अपडेट है? बिल्कुल, सबसे पहले तो भारी दुख है, फिर कुछ संतोष भी है कि सीधे मुद्दे की बात में हमने कल जो खबर दिखाई थी, आपने जो तमाम जिम्मेदारों से जवाबदेही तय करने की बात कही थी, उसमें क्रिमिनल ऑफेंस जो होता है, जो आपराधिक कृत्य होता है, उसको लेकर तमिलनाडु की जो ड्रग डिपार्टमेंट है उसने कार्रवाई बढ़ाई है और कहीं ना कहीं एफआईआर दर्ज करने की दिशा में बढ़ गई है और न्यायालय में भी तमाम चीज़ें सुपुर्द की जाएंगी, ऐसा विभाग के द्वारा जानकारी शेयर की गई है। इसके द्वारा उनके द्वारा जो है चेताया भी गया है कि अगर ये आपराधिक कृत्य सिद्ध होता है तो आजीवन कारावास तक, 10 साल से ज़्यादा तक की सज़ा और 10 लाख प्लस का जुर्माना भी कंपनी पर ठोक सकते हैं। लेकिन ये रवैया थोड़ा सा दुखित करने वाला भी है क्योंकि 24 घंटे से ज़्यादा का समय हो गया ज्ञानेंद्र जी, मुझे चैन नहीं है। मैं इस सड़क में घूम घूम कर कितनी चीज़ें लगातार निकाल रहा हूँ, लेकिन दुख है कि जब मध्य प्रदेश की एसआईटी टीम आई है तब आज पूरा दिन उनका सिर्फ कागजी कार्रवाई में लगा रह गया। ये 2 शख्स हैं और एक थोड़ा गंभीर चीज़ भी दिखाऊंगा। ये 2 शख्स डॉक्टर जी रंगनाथन और ये डॉक्टर मिस्ट्रेस के महेश्वरी, ये दोनों जो है इनकी तलाश जारी है और ये दोनों अभी फरार है। और ज्ञानेंद्र जी, ये क्या है, ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। जो मैं बार बार घूम रहा हूँ, नई नई चीज़ें मिल रही हैं। ये सोराबाइटोल 70% आईपी है। ये जो होता है ये कफ सिरप में मिलाया जाता है। दुर्गेश, आप इस साइड से आइएगा, इधर से घूम के आइए। अब आप ये देखिए ज्ञानेंद्र जी,
ये तमिलनाडु के आसमान के नीचे फैक्ट्री के बाहर का नज़ारा दूर से दिखाई दुर्गेश। ये देखिए आप, ये स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं, ये स्ट्रक्चर का मतलब है कि इसमें गैलन को सेट करके यहीं से मैनुअली बाल्टी में जो है इस केमिकल को ले जाया जाता था। और हमारी ऐसी जानकारी है पुख्ता, हमने दिन रात मेहनत की, 10 से 12 कर्मचारी काम करते हैं यहाँ पर, और हाथों से मैनुअली इस तरीके से इस केमिकल को यहाँ से ले जाते थे, मिलाते थे। ये मैं इसलिए दिखा रहा हूँ कि लापरवाही का आलम देखिए। ये जो सिराबाइटोल है इसको 20 से 30 डिग्री सेल्सियस में अंदर चिल्ड जगह पे रखना चाहिए, और ऑटोमेशन के तहत ये सारी चीज़ें होनी चाहिए, और बड़ी ही जो है नपी तुली, क्योंकि ये कोई पानी नहीं है कि जिसको जग से निकाल लो और पी लो। लेकिन यहाँ देखिए छिछली धूप में यहाँ पर पूरा सब कुछ ऐसे रखकर ये देखिए पूरा बनाया गया था एक देसी जुगाड़, और इससे ले जाकर केमिकल ले जाते थे और मिलाते थे। और यही तो देखना चाहता है पूरा मध्य प्रदेश, यही तो आप बार बार कह रहे हैं कि यहाँ पे क्या छिपा है। ये सब चीज़ें बाहर ही खुली पड़ी हैं और बता रही कि कितनी अनियमितताएं थी। लेकिन हैरानी की बात है कि अभी तक एसआईटी की टीम को अंदर नहीं जाने दिया जा रहा। हम बिल्कुल यहाँ पर तत्पर हैं, खड़े हैं। मन तो था कि चेन्नई में तमाम हिस्सों पर जाएं, लेकिन इस तस्वीर को नहीं हम खोना चाहते थे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जब ये ताला टूटेगा अंदर बहुत सारे दस्तावेज, एसआईटी की टीम को चेस करते रहिए, अपना ख्याल रखिए और अपना ध्यान रखते हुए ये संवेदनशील रिपोर्टिंग जो आप कर रहे हैं लगातार करते रहिए। नितेश, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, और मुकेश आपका नागपुर से, चेन्नई से, तमिलनाडु से आपका, आप दोनों ही सहयोगियों को बहुत बहुत धन्यवाद।